بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا پروفیسر شرما صاحب کا کہ انہوں نے آپ لوگوں کے بیچ میں آ کر مجھے اپنی بات کہنے کا موقع دیا. پھر شکریہ ادا کروں گا ایم جے اکبر صاحب کا کہ جو کچھ میں کہنا چاہتا تھا ان میں سے ساری باتیں تو انہوں نے کہہ دی, تو میں سوچ رہا تھا میرے لیے کہنے کو بچا کیا ہے, تو ان کا بھی بہت شکریہ. بات میں ہندی اردو میں کروں گا. تو میں سیدھے پوائنٹ پر آ جاتا ہوں. جہاد, اس پہ بات کرنے سے پہلے ریڈیکلائزیشن کی بات جہاں تک ہو رہی ہے تو ہم ایسا سمجھتے ہیں کہ بہت اچھے سے آپ نے کہی ہے یہ بات کہ کچھ لوگ ہیں اور وہ کچھ لوگوں نے اس کو ہائی جیک کر لیا ہے, اور اس طرح ہائی جیک کیا ہے کہ وہ ووکل ہیں, خود بھی ووکل ہیں, اور مین اسٹریم میڈیا میں, چاہے نیشنل میڈیا ہو چاہے انٹرنیشنل میڈیا ہو, پریزنس ان کو ہی ملتی ہے. ان کو پریزنس نہیں ملتی یا موقع چانس نہیں ملتا جو اسلام کا صحیح انٹرپریٹیشن کر رہے ہوتے ہیں. تو میں ہمیشہ یہ بات کہا کرتا ہوں کہ غلط انٹرپریٹیشن کو اسلام ڈکلیئر کر کے ہم اس غلط انٹرپریٹیشن کرنے والے کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں, حالانکہ وہ غلط ہوتا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہوتی ہے کہ صحیح انٹرپریٹیشن کو سمجھا جائے اور اس کو سمجھ کر جو غلط انٹرپریٹیشن کرنے والے ہیں ان کو ان اسلامک ڈکلیئر کیا جائے. وہ جیسے یہ کہتے ہیں نا اسلامک جہاد, آپ نے کہا وہ فساد ہے, صحیح معنوں میں وہ فساد ہے, وہ جہاد نہیں ہے. جہاد مان لیجئے کہ میں اپنے مال کی حفاظت کے لیے, اپنے مال کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, اپنی جان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے, یا اپنے ملک کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. ہم نے اپنے بچپن میں جب انڈیا کے انڈیپینڈنس کی ہسٹری کو جہاں بھی پڑھا, بلکہ آج بھی جو ہسٹری موجود ہے اس میں جہاد آزادی کا شبد استعمال ہوا ہے. دوستوں نے کہا وہ دراصل اس لیے آپ لوگوں نے یوز کیا, اس جہاد کا شبد آزادی کے ساتھ, انڈیا کے فریڈم موومنٹ کے ساتھ اس لیے یوز کیا گیا کہ آپ واپس بہادر شاہ ظفر کے زمانے کو لانا چاہتے تھے, وہ لڑائی لڑ رہے تھے اس لیے آپ یوز کر رہے تھے. تو میں نے یہ کہا کہ اگر اس لیے یوز کر رہے ہوتے تو افغانستان میں جو گورنمنٹ ان ایگزائل بنائی گئی تھی انڈیا کی انڈیپینڈنس کے لیے, اور بنانے کی پلاننگ کرنے والے دیوبند کے مولوی تھے. پروفیسر صاحب توجہ چاہوں گا آپ کے, اور جو ایگزیکیوشن کے لیے وہاں گئے تھے چھ لوگ پانچ لوگ, وہ بھی سب دیوبند کے مولوی تھے, اور زمین میں تو میجورٹی وہاں پہ اس ایریا میں میجورٹی تو مسلمانوں کی تھی ہی, تو کوئی مسلمان پریزیڈنٹ ہونا چاہیے تھا اس گورنمنٹ ان ایگزائل کا, لیکن آئیڈیا یہ تھا ہی نہیں. اس لیے اس گورنمنٹ ان ایگزائل کا پہلا پریزیڈنٹ جو بنایا گیا, پہلے آخری بس وہی تھے, وہ متھرا کے راجا مہندر پرتاپ کو بنایا گیا. تو بھارت کی آزادی کے جہاد کو لڑنے کے لیے جو لوگ لیڈنگ رول پلے کر رہے تھے, ان کا آئیڈیا یہاں پر دوبارہ
मुसलमानों को इस्टेब्लिश करना नहीं था बल्कि आजादी थी। तो मैं उस पॉइंट पर आता हूं जल्दी से क्विक कि जिहाद अपने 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 लिए, अपने माल के लिए, या अपनी जमीन, अपने मुल्क और अपने देश के को डिफेंड करने के लिए जो लड़ाई लड़ी जाए उसको भी जिहाद कहा जा सकता है, कहा जाना चाहिए। वो जिहाद का एक पार्ट, एग्रेसिव जिहाद, लोगों को कन्वर्ट करने के लिए जिहाद, इसका इस्लाम में कोई जगह नहीं है, कोई स्पेस नहीं है इसकी। और डिफेंड करने वाला जिहाद हो या किसी भी तरह का जिहाद हो, एक एक डिफेंड करने वाले जिहाद से वापस आ रहे थे मैसेंजर ऑफ गॉड, मैसेंजर ऑफ अल्लाह वापस आ रहे थे, तो अपने साथियों से ये कहा कि जिहाद असगर से जिहाद अकबर की तरफ चलो, अब चलो जिहाद अकबर करते हैं। यानी वो लड़ाई जो डिफेंड करने के लिए या फिजिकल लड़ाई थी, वो जिहाद असगर छोटा जिहाद है, हम वापस चलते हैं बड़े जिहाद की तरफ। बड़ा जिहाद क्या है? अपने आप से लड़ाई लड़ना, अपने आप को ठीक करना, ये बड़ा जिहाद है। तो मेरे से जब मुझसे सवाल किया जाता है, हम जिहाद नहीं छोड़ सकते, अगर हम जिहाद छोड़ देंगे तो हम चोरी करने लगेंगे, शराब पीने लगेंगे। सॉरी, बहुत सारे लोग शराब पीने को गलत नहीं समझते, लेकिन हम गलत समझते हैं। हम कुछ कुछ ऐसे काम करने लगेंगे जिसको सोसाइटी के लिए नुकसानदेह होंगे, तो हमें जिहाद करते रहना है। हाँ, ये जो रिलीजन है, अब बहस इस बात पर है कि रिलीजन मेन कॉज है रेडिकलाइजेशन का, ऐसा ही समझा जाता है और ऐसा ही दिख भी रहा है। अच्छा, वो तो मैं कहता हूं कि बिकता भी वही है जो दिखता है। अब दिखने में तो यही है कि रिलीजन मेन कॉज है, क्योंकि वो मीडिया ने भी और हम लोगों ने अपनी प्रेजेंटेशन में भी सब में उसको जिहाद, इस्लामिक टेररिज्म और फला फला, जैसे कुछ लोगों ने और रिलीजन के साथ भी जोड़ने की कोशिश की है। तो किसी रिलीजन के साथ अगर आप, अभी श्रीलंकन एम्बेसडर हमारे हिज एक्सीलेंसी कह रहे थे कि मैं बुद्धिस्ट हूं और बिल्कुल मिडिल पाथ समझता हूं कि मिडिल पाथ है, तो आप अच्छे से समझ लीजिए जिस रिलीजन से आप ताल्लुक रखते हैं, बिलोंग करते हैं, अगर आप उसको सही और मिडिल पाथ पे नहीं समझेंगे तो आप उस पर रह ही नहीं सकेंगे। इंसान का नेचर यह है कि वो हमेशा मिडिल पाथ पे, सही जगह पे ही रहना पसंद करता है। अगर मैं ये समझ लूं कि इस्लाम मिडिल पाथ नहीं है बल्कि एक्सट्रीम रिलीजन है, तो मेरा इस्लाम पर रहना मुश्किल हो जाएगा। ऐसे ही सब लोगों का मामला है। तो मैं अपनी बात को कंक्लूड कर लूं, लेकिन अफगानिस्तान को छोड़ दूंगा तो मेरी बात कंक्लूड होनी थोड़ा मुश्किल होगी। वहां तब्दीली आ गई है और हमारे मुल्क के लिए भी और इस सब कॉन्टिनेंट के लिए भी और दुनिया के लिए भी ये समझा जा रहा है कि ये बड़ा चैलेंज है। वो समझना सही भी हो सकता है, गलत नहीं हो सकता। मैं समझा जा रहा से ये मतलब बिल्कुल नहीं लिया जाना चाहिए कि मैं ऐसा समझता हूं कि वो बड़ा चैलेंज नहीं है, हो भी सकता है और होना भी चाहिए, हमें समझना भी चाहिए, तभी सही तरह से डील भी कर पाएंगे। तो चाहे अफगानिस्तान हो चाहे पाकिस्तान हो, रिलीजियस लोगों को अगर आप देखेंगे
इस इंडियन सब कॉन्टिनेंट के रिलीजियस लोगों को देखेंगे तो एक एग्जांपल मैंने दिया था अभी अभी, राजा महेंद्र प्रताप को अफगानिस्तान में बनाए जाने वाली गवर्नमेंट इन एग्जाइल का प्रेसिडेंट बनाया जाना। फिर उन्हीं लोगों के दूसरा एग्जांपल दूंगा कि जब वो भी एक तरह का रेडिकलाइजेशन ही था कि जब ये कहा गया कि हिंदू और मुसलमान इस मुल्क में एक साथ नहीं रह सकते, तो उन्हें दोनों को पीस ऑफ लैंड अलग अलग चाहिए, अलग चाहिए, तो पाकिस्तान बन गया। अब आप ये देखेंगे कि जो लोग पाकिस्तान बनाए जाने की वकालत कर रहे थे वो कौन लोग थे, किस बैकग्राउंड के लोग थे, रिलीजन से उनका कितना वास्ता था। अगर रेडिकलाइजेशन रिलीजन की वजह से हो रहा होता तो ये इस आइडिया को लीड कर रहे होते इस मुल्क के रिलीजियस लीडर्स, हुसैन अहमद मदनी कर रहे होते, अबुल कलाम आजाद कर रहे होते, या कम से कम सपोर्ट कर रहे होते। लेकिन अपोज करने वाले में, इस आइडिया को, टू नेशन थ्योरी को अपोज करने वाले लोगों में इस मुल्क के यकीनन कुछ रिलीजियस लीडर्स भी होंगे जो उधर सपोर्ट में होंगे, लेकिन इस मुल्क के जितने बड़े रिलीजियस लीडर्स थे, इंक्लूडिंग दैट एरिया, वो जो आज खैबर पख्तूनख्वा है, जिसको सूबा सरहद कहा जाता है, कहा जाता था, वहां भी मुस्लिम सोसाइटी की मेजोरिटी थी उस जगह पे, और वहां के लोगों ने रिजेक्ट किया था उस आइडिया को। तो मैं ये कहना चाहता हूं, सिर्फ इतनी कहकर अपनी बात खत्म कर देना चाहता हूं, जिहाद को इस्लाम के नाम पर, कुरान के नाम पर, कुरान में अल्लाह ने बिल्कुल साफ साफ कहा है, युजिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, इससे बहुत सारे लोगों को हिदायत भी मिलेगी और बहुत सारे लोग इससे गुमराह होंगे। जब गलत इंटरप्रिटेशन करेंगे तो गुमराह होंगे, रास्ते से भटक जाएंगे, और बहुत सारे लोगों को हिदायत मिलेगी। सोसाइटी से मैं क्या चाहता हूं कि गुमराह लोगों के इंटरप्रिटेशन को, गलत इंटरप्रिटेशन करने वालों के साथ खड़े हो जाने से, और उनको रियल इस्लाम या इस्लामिक रिप्रेजेंटेटिव समझ लेने से, जो सोसाइटी की मेजोरिटी है उसको आप एलिनिएट कर रहे हैं, रेगुलर एलिनिएट कर रहे हैं। हाँ, किसी को इस्लाम से प्रॉब्लम है तो उसको हम एड्रेस नहीं कर सकते, लेकिन कोई अगर इस्लाम के मिस इंटरप्रिटेशन की वजह से गलत समझ रहा है तो हम हमेशा अवेलेबल हैं और उसको वेलकम करते हैं। गलत फहमी को दूर किया जा सकता है, तो वो मैं कहा करता हूँ, सोते को जगाया जा सकता है, लेकिन जागते हुए को कैसे जगाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, मैं एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ।